If you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. It can be a bit frightening, something you don't know. You need a little enlightenment. Hey guys, good evening, happy evening. And today we have a new friend joining on this particular platform. Her name is Kritika. And Kritika is a person who's been motivating people. She's been counseling people for their career, especially students, ensuring that they're getting into the right path, not missing on their dreams. You would have heard about a lot of people who motivate students and, you know, people who have come for consultation or their clients. Kritika is a person who also motivates their, colleagues, subordinates and their family members to ensure that, you know, they're getting into the right track and achieving their goals. So ye sab kaise karte ho Kritika? So before we get into what's the magic behind it, people, friends who are watching this would love to know about you. Kritika kahan se aayi hai, where is she from? So maybe you can, you know, give a short introduction to them. Yeah, sure. Actually, I'm from Gorakhpur, Uttar Pradesh, and I have done my schooling from Lady Flower School. Mm-hmm. And my graduation has also been completed from Gorakhpur, Deen Dayal Upadhyaya Gorakhpur University. But I have completed my MBA from Banas Thali University, Jaipur campus. And there also, I was fond of doing counseling and helping others, whether it's part-time teaching to my juniors, helping them in accounts, helping them in their particular subjects, and started solving their issues, whatever they were facing in their personal life. So from there, I started thinking that, yes, I am some fond of helping to the people, because it is inbuilt in my nature that I have to help people anyways, in any form. So till now, I was doing only the free of cost, and that was only for helping others, helping my colleague, helping my children all these students who were coming to me. And most of them are qualified right now and are at good places. Most of them have qualified bank exams. And they are doing good in their family life also, and they are doing good in their particular job also. And whatever I have, till date, I have helped near about more than 150 students to achieve their target and learn the new skills, keep on updating themselves, and so that they can grow in their career. Superb. ये कैसे करते हो? कहाँ से? ये हो गया बस क्योंकि मुझे सुनने की आदत ज़्यादा है. मैं ज़्यादा सुनती हूँ. And then accordingly I act. So सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट बात ये है, जो हम लोग किसी को भी काउंसलिंग करते हैं, जो भी बच्चे आते हैं, दे आर कंफ्यूज्ड इन देयर सॉर्ट कि उन्हें करना क्या है. दे आर कंफ्यूज्ड वेदर दे हैव टू डू इंजीनियरिंग, वेदर दे हैव टू डू डॉक्टरेट, बट दे आर नॉट नोइंग अदर पाथ्स टू विच दे कैन एनहांस देमसेल्फ और इम्प्रूव देमसेल्फ. दे आर नॉट नोइंग. एंड राइट नाउ स्टूडेंट्स, जितने भी बच्चे हैं आजकल के, वो कहीं ना कहीं ये लैक करते हैं कि हमें क्या करना है. दे आर कंफ्यूज्ड इन देमसेल्फ ओनली कि क्या पढ़ें, क्या करें, किससे कैरियर बनेगा. और कहीं ना कहीं उनके पेरेंट्स से आ जाता है कि नहीं, आपको इंजीनियरिंग ही करनी है, आपको डॉक्टरेट ही करनी है, बस यही दो ऑप्शन देते हैं, या फिर IAS और PCS बन जाइए. ये चार ऑप्शंस निकल के हमारे साइड में आने लगा. बच्चे कंफ्यूजन में आने लगे कि मुझे बायो नहीं आती, हाउ शुड आई स्टडी बायो. पॉइंट तो सही है, इफ यू आर नॉट लविंग एनी सब्जेक्ट, हाउ कैन यू डील विद दैट. भाई हमें कुछ आ ही नहीं रहा है, हमें उसकी ABCD भी नहीं आती, और हमसे कहा जा रहा है तुम डॉक्टर बनो, तब तो हम कल को जाके किसी मरीज को भी मार सकते हैं. तो मेरा मेन मोटिव उनके साथ यही होता था कि उनसे डील कर, ताकि वो जितने प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उनको सॉल्व आउट कर सकें, चाहे वो फैमिली इश्यूज से रिलेटेड हो, चाहे वो उनके कैरियर से रिलेटेड हो. अगर वो फाइनेंशियली भी स्ट्रॉन्ग नहीं है, आई हैव हेल्प्ड देम इन फाइनेंशियल मैटर्स आल्सो. आई हैव गिवन देम फीस टू पे फॉर देयर एजुकेशन, सो दैट दे कैन बाय बुक्स एंड दे कैन स्टडी. तो बहुत सारे बच्चे, जैसे एक मैंने किसी बहुत गरीब बच्चे को पढ़ाया है,
इज राइट नाउ इज इन बैंक, बट वो बच्चा पढ़ने में अच्छा था, बट द सोर्स वॉज मिनिमम, ही यूज्ड टू सेल द फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स. तो मैंने पूछा, तुम पढ़ते भी हो और फ्रूट्स भी बेचते हो? कहता, दीदी पढ़ने का शौक है मगर पैसे नहीं है. एंड ही हर व्हेन यू विल सी द मार्क्स, यू विल रियली, यू कांट इमेजिन हाउ वंडरफुल ही वॉज, वंडरफुल चाइल्ड ही वॉज. तो धीरे धीरे ये हुआ कि कैसे तुमको क्या पढ़ना है. तो ही सेड कि मुझे बैंक में जाना है, आई वॉन्ट टू हेल्प माई फैमिली. तो मैंने कहा, उसके लिए क्या करोगे? आई स्टार्टेड आस्किंग कि तुम क्या चाहते हो भाई? अगर आप खुद नहीं कुछ चाहेंगे तो आपको कभी कोई हेल्प नहीं कर सकता. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट यू स्टार्ट बिलीविंग इन योर सेल्फ. ही सेड, मैं बस 6 महीना मुझे चाहिए, मैं निकाल लूंगा. मैंने कहा, 6 महीने में कितनी चाहिए आपको फीस? कहते, बस मुझे 4,000 चाहिए. आई हैव गिवन हिम 6,000, आई हैव गिवन हिम 2,000 एक्स्ट्रा. आई सेड, जस्ट गो एंड स्टडी, डोंट वेस्ट योर टाइम इन सेलिंग फ्रूट्स एंड ऑल. बट हाँ, 6 महीने के बाद तुम्हें जो हेल्प चाहिए, इफ यू वॉन्ट बुक्स, टेक बुक्स फ्रॉम मी एंड स्टडी. और आपको बताऊ, उस बच्चे ने पढ़ के 6 महीने में अच्छी खासी जॉब ले भी ली और कहा भी कि आई एम वेरी थैंकफुल टू यू, एंड ही इज नॉट सेलिंग फ्रूट्स नाउ. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चे एक्चुअल में क्या चाहते हैं, तभी हम और आप हेल्प भी कर सकते हैं. मैं तभी हेल्प कर सकती हूँ कि बच्चा एक्चुअल में क्या चाह रहा है. क्या Okay, so you know, apart from this, you know, in terms of motivating and all that, so what else? I mean, do people come to you saying that I'm like, mere ko marks nahi aa rahe? I mean, this is a story where, you know, this is a case study where, you know, you somebody is very studying really well, and you know, there's a situation where he doesn't have resources or money. Yeah, sab kuch hai, but marks nahi aa rahe. So do you also get you know, students like that? बहुत ज़्यादा क्वेरीज आई हैं. बच्चे को सब कुछ आता है, सारी फैसिलिटीज मिल रही, मगर मार्क्स ही नहीं आ रहे. ही इज नॉट गेटिंग मार्क्स. सो कई सेशन ऐसे लेने पड़ते थे कि आप लैक कहाँ कर रहे हैं, विच सब्जेक्ट यू आर लैकिंग, बिकॉज ही इज नॉट नोइंग कि मेरा एरिया ऑफ लैक क्या है. मैं राइटिंग में खराब हूँ या मैं समझने में खराब हूँ. सो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग बच्चों को पहले उन सब्जेक्ट से डील करके एक क्वेश्चन भेजते हैं कि आप पहले उसको आंसर करो. द वे मेरा जो तरीका है, मैं उसको फिर एनालाइज करके बताती हूँ, यू आर लैकिंग इन दिस पर्टिकुलर एरिया. जैसे कई बच्चे होते हैं जिनकी राइटिंग स्किल बहुत पुअर होती है, उन्हें नॉलेज है बट दे आर नॉट एबल टू डिलीवर. भाई, आप जब तक लिख नहीं पाओगे आपको नंबर नहीं मिलेगा, ये फैक्ट है. और इस फैक्ट को समझना बहुत ज़रूरी है. आप समझ तो गए मगर आप उसको डिलीवर नहीं कर पा रहे. तो वी यूज टू टेल देम कि अब आपको अपनी राइटिंग स्किल पे इम्प्रूव करना है. तो कई बच्चे ऐसे आए जो घबराते, मुझे इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती. मैंने कहा, कोई भी चीज टफ नहीं है. नेवर थिंक कि मुझे आती नहीं है, ऑलवेज थिंक कि यू कैन डू एंड यू नो. हर किसी को हर लैंग्वेज आती है इफ यू नो वन पर्टिकुलर लैंग्वेज. अगर आपको हिंदी आती है, यू कैन लर्न इंग्लिश वेरी वेल. इज नथिंग मच दैट यू कांट लर्न. तो ही दे स्टार्टेड. कई बच्चे ऐसे हैं जो आपके पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद हैं जो इंग्लिश में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, दे आर नॉट एबल टू राइट. आप उनसे बात करोगे तो वो बात ही नहीं कर पाएंगे, वो हेजिटेट करेंगे बात करने और फिर कहेंगे मैं तो फेल हो गया. तो धीरे धीरे ये सोचने लगते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं. दे गो इन टू अ डिप्रेशन फॉर्म. और उस डिप्रेशन में जाने के बाद फिर उनको उस डिप्रेशन से निकालना, उनकी प्लस पॉइंट्स को ऐड करना कि यू आर गुड इन दिस, सी आप अच्छे हो इसमें, अपनी अच्छाइयाँ देखना स्टार्ट करो, अपनी कमियों को थोड़ा कम करना स्टार्ट करोगे. क्योंकि आप अच्छाइयाँ देख ही नहीं रहे हो, आप सिर्फ ये देख रहे हो कि आप कमी किस में है आपने. आप सिर्फ कम इसमें हो, यू आर फोकसिंग ऑन मैं तो फेल हो गया क्योंकि मेरा यही कम है. भाई, आपके कुछ और सब्जेक्ट होंगे जिसमें आप अच्छे हो. देयर मे बी अ गुड सब्जेक्ट्स ना, यू आर गुड एंड फ्लॉलेस इन दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट, नो वन कैन बीट यू. They are good. You are good in maths. If suppose a person comes who says I am good in accounts, but he is not able to write English, तो क्या plus point है? आप accounts में अच्छे हो, choose that particular area. English अच्छा करने का तरीका मैं बता दूंगी आपको. But
तो हम लोग कई बच्चों को ऐसे डील किए हैं, मतलब मेरे पास तो काम करने वाले लोग आए हैं जो गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, उन्हें इंग्लिश नहीं आती और वो बैठ जाते हैं कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, मैं अपने लाइफ में बर्बाद हो चुका हूँ, ये हो चुका हूँ, वो हो चुका हूँ। मैं कई बार उन्हें समझाती हूँ कुछ भी खराब नहीं हुआ है, सब कुछ वापस से ट्रैक पे आ सकता है अगर आप बच्चे वापस बन जाइए तो। बच्चे सीखते हैं, बड़े सीखते नहीं। और जिस दिन वी आर हम नॉट लोग ओपन टू सीखना लर्निंग. बंद कर देते हैं, हाँ वी आर स्टॉप लर्निंग, दिस की वी डोंट लर्न एनी वे, वी आर जस्ट सेइंग दैट यस आई एम नॉलेजेबल, आई नो एवरीथिंग। नो वन इज परफेक्ट इन दिस वर्ल्ड, नो वन इज नॉलेजेबल इन दिस वर्ल्ड, एवरी वन हैज टू लर्न ईच एंड एवरी थिंग इन अ वन पर्टिकुलर डे। तो मैंने कई ऐसे बच्चों को बताया कि हर दिन कुछ सीखो, अगर बोलना है तो बोलना सीखो, बोलने में कमी, बंद करो रूम और बोलो, टूटी फूटी बोलो, बोलो रिकॉर्ड करो, लिसन करो, फिर सुनो, यू विल स्टार्ट इम्प्रूविंग योर सेल्फ। एंड उन्होंने काफी इम्प्रूव किया है, उनके अपने परफॉर्मेंस इम्प्रूव हुए हैं जॉब में। जैसे मेरे पास कई ऐसे कलीग्स आ जाते हैं तो कहते हैं कि मैम मेरे से टारगेट ही नहीं पूरा हो रहा, अब मैं क्या करूं, मेरी तो मेरी नौकरी चली जाएगी। मैंने कहा कुछ नहीं जाएगा, टारगेट क्यों नहीं पूरा हो रहा, क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ टारगेट पे फोकस कर रहे हो, आप सिर्फ अपने काम पे फोकस करो, आपका टारगेट उस दिन पूरा हो जाएगा। एंड ये तो आजकल बहुत आते होंगे ना, क्योंकि एवरी थिंग लाइक यू आर टॉकिंग अबाउट अ बैंक जॉब नाउ इट इज यू नो आफ्टर वर्किंग सो हार्ड यू नो डूइंग MBA एंड ऑल दैट, ये बंदा जाके वहाँ पे ATM के पास खड़े हो के वो पर्सनल लोन्स के फ्लायर्स बेचता रहता है. सो एवरी थिंग इज टारगेट ओरिएंटेड, वेदर यू आर गेटिंग इन टू बैंकिंग एंड ऑल दैट. एंड ऑफ द डे यू आर सेलिंग समथिंग, यू आर इन टू सेल्स एंड यू हैव राइट टारगेट्स टू अचीव. राइट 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 एवरीवन। और सबसे बड़ी बात है आजकल लोग पूरे के पूरे टारगेट बेस्ड ही हो गए, सीखना चाहते ही नहीं है, और जब तक आप सीखोगे नहीं आप कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। मेरा हमेशा सबसे यही कहना है, लर्न वन सिंगल थिंग इन अ वन पर्टिकुलर डे। म्यूजिक भी सीखनी है तो एक दिन सीखना की कोशिश करो, एक दिन म्यूजिक आ जाएगी। लर्न समथिंग न्यू, अगर आप रोज एक कुछ नया सीखोगे, द डे यू विल स्टार्ट एनहेंसिंग एंड इम्प्रूविंग योर परफॉर्मेंस, क्योंकि आपकी एटीट्यूड चेंज होने लगता है। क्योंकि जब आप सीखते हो आप बोलने से ज्यादा सुनने और समझने में बिलीव रखते हो, और जब सुनना और समझना स्टार्ट होता है यह एटीट्यूड कीप्स ऑन चेंजिंग, यू बिकम पॉजिटिव। हम लोग कहते हैं ना नेगेटिव थॉट्स निकालो, नेगेटिव थॉट्स आपके ऐसे नहीं निकलेंगे, जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं नेगेटिव थॉट्स निकालो, डोंट से नो, नो आएगा वो नॉर्मल है, ह्यूमन बीइंग है, नो आना ही है, मगर अगर वो सीखेगा तो वो नो आना बंद हो जाएगा, वो हमेशा ये कहेगा यस आई हैव स्टार्टेड लर्निंग, आई विल लर्न दिस थिंग ऑल्सो, देयर इज नथिंग दैट आई कांट लर्न। हम सो सीख के ही इंप्रूव कर सकते हैं। व्हाट इज कृतिका स्पेशलिटी लाइक इन नटशेल, लाइक जो भी अभी स्टूडेंट्स आए हैं आपके पास, यू नो व्हाट आर द कैटेगरी ऑफ इश्यूज दे कम विथ एंड व्हाट यू फेल्ट आफ्टर यू नो डीलिंग विथ इज योर स्पेशलिटी USP कंपेयर टू अदर काउंसलर्स एंड अदर मोटिवेटर्स. When I have deal with many people, many students have come with a confusion, which area to choose. They have come, how should I improve English? They have come with me that I'm not able to perform and I'm going to suicide. Oh my God. And they were like कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे माँ बाप का पैसा बर्बाद हो गया, मैं कुछ नहीं कर सकता, आई एम गोइंग टू सुसाइड, मेरा कुछ पेरेंट नहीं हो सकता, डिप्रेशन. मैंने अपनी जिंदगी बर्बाद कर ली। तो मोस्ट ऑफ देम राइट नाउ इन द प्रेजेंट टाइम 5 years फ्रॉम 5 years आई एम लिसनिंग ओनली डिप्रेशन स्टूडेंट्स, दोज हु आर रेडी टू सुसाइड, गो फॉर अ सुसाइड एंड डोंट वांट टू लर्न एनीथिंग। तो आपको क्या करना पड़ता है, पहले हम लोग एक जापानीज फिलोसफी है इकागी, मैं उस पे वर्क करना पसंद करती हूँ, क्योंकि वो एक ऐसी चीज है जो किसी को भी इम्प्रूव कर सकती है, जो डिप्रेशन से भी बाहर ला सकती है, वो उस बच्चे के अंदर मोटिवेशन भी ला सकती है। जैसे उनको यही नहीं पता है कि एरियाज क्या क्या है, उन्हें सिर्फ लिमिटेड एरिया पता है,
जैसे आपकी हिस्ट्री अगर आपको पसंद है, मान लीजिए आपको डेटा याद करने में मजा आता है, आपको हिस्ट्री याद करने में मजा आता है, यू वॉन्ट टू लर्न समथिंग, तो आपका कैरियर उधर से भी है। ये इम्पॉर्टेंट है बच्चे के लिए जानना कि हमारी ग्रोथ किस किस एरिया में हो सकती है। तो हम लोग इकागी के थ्रू, मेरा मेरा पहला मोटिव होता है इकागी के थ्रू उनसे पूछना कि उनकी स्किल क्या है, वो क्या करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक लेट से एक बच्चा आया ए, उसने कहा मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे से कुछ नहीं होगा, मेरे से आईएएस नहीं निकलना, मेरे से पीसीएस नहीं निकलना, मैं आई एम गोइंग टू सुसाइड। तो मेरा पहला काम होता है उसके गिव मी 5 to 10 days एंड आफ्टर डेट आफ्टर दैट टू टेल मी वेदर यू वॉन्ट टू सुसाइड और नॉट, बस आप मुझे 10 दिन दे दो। तो मैंने उस 10 दिन में उनसे एकाग्री के थ्रू ये जाना ही वॉज गुड इन ज्योग्राफी, उसे सी वॉटर जगह के बारे में जानना, अर्थक्वेक होगा कि नहीं होगा, पानी बरसेगा कि नहीं बरसेगा, वो नेचर वाइज समझने लगे थे। सो इन दैट केस हमने क्या किया, उनके पहले देखा कि हाँ ही इज इंटरेस्टेड इन ज्योग्राफी। अब मैंने उसे कहा अब ये बताओ तुम ज्योग्राफी से कर क्या सकते हो। का ज्योग्राफी से कोई कैरियर नहीं, मैंने कहा बहुत कैरियर है, आप कैसे कह रहे हो कि कैरियर नहीं है। अच्छा ये बताओ आप सोसाइटी में हेल्प करना चाहते हो या नहीं, ही सेड कि यस आई वांट टू हेल्प। तो मैंने उनको फिर शॉर्ट डाउन करके कैरियर बताया, मैंने कहा प्राइवेट सेक्टर इज ऑल्सो गुड एंड पब्लिक सेक्टर इज ऑल्सो गुड, बट पॉइंट है कि अभी आपको मोटिवेशन चाहिए, थ्रू विच आप कैसे मोटिवेशन ले सकते। तो आई सेड कि आप इस एरिया में जाना स्टार्ट करो, यू विल crack your exam and you will able to give a good result. उसको मैंने कहा बस आप 5 दिन में इंटरव्यू दो, मैं आपको इंटरव्यू लिस्ट बताती हूँ, आप CV तैयार करो, I will help in your CV, आप अपना इंटरव्यू दो और आपको देखो आपको जॉब मिलेगी। एंड विद इन बिफोर कम्प्लीटिंग 5 days 3 days ओनली ही गॉट गुड जॉब इन ज्योग्राफी फ्री। सो हाँ, तो उसे ये समझ में नहीं आया कि he is interested, वो बार बार उस चीज के पीछे भाग रहा था जिसमें उसका इंटरेस्ट है ही नहीं। मेरा मेरा पहला मोटिव है इकागी के थ्रू उनमें ये बात जानना कि आप क्या कर सकते हो, आपने इंटरेस्ट क्या है, उस इंटरेस्ट से सोसाइटी को हेल्प है कि नहीं है, और उससे पैसा अर्न हो सकता है या नहीं हो सकता। क्योंकि जब ये 3 चीज मिलेगी तो आप अपने काम से प्यार करोगे, बिकॉज आई लव एजुकेशन, आई लव टीचिंग, मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है, समझना अच्छा लगता है, लोगों से बात करना अच्छा लगता है, तो मैं उस फील्ड में अच्छा करूँगी। मुझसे अगर कल को कोई जाके कहे कि आप जाके इंजीनियर बन जाओ, मैं कभी इंजीनियरिंग नहीं कर सकती हूँ, मुझे आता ही नहीं ABCD उसका। तो वही मैं बच्चों को भी समझाना चाहती हूँ, इन विच एवर एरिया, चाहे वो कोई भी चीज हो, हर चीज का कैरियर है, बस इम्पोर्टेंट ये है कि आप उसके हर एक चीज को सीखिए। Spend your time in learning rather than spending time in social media or other things. जब हम सीखना start करेंगे हम बहुत कुछ सीख जाएंगे, मगर अगर हम सीखेंगे नहीं तो फिर हम कभी आगे नहीं बढ़ सकते। Good, Kritika. So, if somebody has to connect with you for either of these services, so you know, how are you available? Are you on Facebook or you know, what is the point of contact? So that will... contact is right now I am doing only telephonic and the WhatsApp call, not more than nothing else, but yes, I am planning forward with a webinar also and going with a Zoom call or a conference call where I can help each and everyone anytime. Okay. For a student I am available all the time, and for other thing I am not available. Good point. It's better to clarify, yeah. Saying that, yeah, this is yeah, I'm available for a student anytime. Whenever you want to call, you want to call on Saturday, please call me. If you want to call on Sunday, I'm always available. But for other thing, I'm not available. Good. I like that. Yeah. Okay. Yeah, I'm clear in my funda. Yeah. So, Kritika, we have some, rapid fire questions. So that our friends who are watching you, you know, get to know you well. So are you all set? Yeah, sure. Yeah. So I can pass on. yeah, aram se, you know. So, aajkal reels and, you know, short stories ka zamana hai, you know, on Facebook or YouTube or TikTok. So what is the funniest short video that you have seen recently? Funniest short video? Yeah.
दिस इज वन ऑफ द क्रिटिकल क्वेश्चन दैट यू हैव आस्क्ड मी. कुछ ओके तो देखा होगा वेर यू नो बट यू लाफ्ड. यू नो इट कैन बी अ व्हाट्सएप फॉरवर्ड मैसेज आल्सो, अ शॉर्ट वीडियो व्हिच वाज फनी. लास्ट वीडियो वो अभी ये कोविड पे ही बन के आया है. किसी ने फॉरवर्ड किया था व्हाट्सएप पे कि कोविड आजकल ऐसा हो गया है कि हर चीज के लिए इंसान ही बुरा बन गया है. तो उसमें कुछ मैसेज था कि इंसान ही हर चीज के लिए जिम्मेदार है, बाकी सारी चीज के लिए और कोई जिम्मेदार नहीं है. तो दैट वाज सम सॉर्ट ऑफ वीडियो वाज मेड एंड समवन हैज फॉरवर्डेड मी जस्ट नाउ इन विद इन 2 डेज ओनली इट्स फॉरवर्डेड. गुड वन. यू बीन डीलिंग विद डिप्रेशन एंड डिप्रेस्ड स्टूडेंट्स अ लॉट. हां मोस्ट डिप्रेसिंग मील दैट यू हैड, मतलब वो खाना जो बहुत डिप्रेसिव था एंड यू नो व्हेन वाज इट, वेयर वाज इट? छोले भटूरे. ओके. छोले भटूरे जो डिप्रेस थे और जिसमें तेल ऐसे उबर रहा था. भर रहा था और उसको मुझे किसी भी तरह खाना था. बस मुझे खाना था तो मैंने खा लिया और उसके बाद जो हुआ वो सिर्फ मैं ही जानती हूँ. दैट वाज वन ऑफ द डिप्रेशन फूड दैट आई हैव बिकॉज़ आई डोंट लव छोले भटूरे और कभी हम लोग को खाना पड़ गया था मजबूरी में. और द वर्स्ट वे worst way it was presented. बहुत बस मतलब भटूरे भी कच्चे थे और छोले तो कच्चे थे और प्लस तेल भी था. वो समझ में नहीं आया मैं खा क्या रही हूँ, छोले भटूरे खा रही हूँ कि कच्चा कुछ चबाना है मुझे, वो चबाना है बस. तो खा लिया था बस पेट भरने के लिए. सो आपको आउटडोर एक्टिविटीज पसंद होंगे, तो व्हाट इज दैट आउटडोर एक्टिविटी व्हिच यू रियली लाइक बट आपने अभी तक ट्राई नहीं किया? मुझे ट्रैकिंग करना पसंद है. तो अभी ट्रैकिंग का मूड बन रहा है वापस से जाने का, क्योंकि मुझे नेचर से मिलने का बहुत मन करता है. नेचर के पास जाओ, वहाँ शांति से बैठो, नेचर से बातें करो, क्योंकि बिकॉज आप बहुत कुछ सीख सकते हो नेचर से. और मुझे उनसे बात कर करके तंग आ गया अभी नेचर से बात. नेचर हेल्प करेगा बच्चों से डील करने के लिए. गुड, वेरी पॉजिटिव, आई लाइक दैट. नेचर काम करेगा, बच्चे आपको परेशान करेंगे. तो जब आप काम रहोगे तो बच्चों की परेशानी तुरंत सॉल्व हो जाएंगी. okay, तो नेचर है, मुझे ट्रैकिंग पे जाना है, जो मुझे करना है, जो मैं करती नहीं हूँ. बट ये आई वांट टू गो ऑन ट्रैकिंग. मुझे जितनी दुनिया घूम सकती हूँ उतनी दुनिया घूमनी है. सुपर, ऑल द बेस्ट विद दैट. ओके, या वो कौन सा सॉन्ग है, व्हाट इज दैट सॉन्ग, एज सून एज इट प्लेस और द म्यूजिक इटसेल्फ प्लेस एंड यू नो इट टेक्स यू बैक टू नॉस्टैल्जिया, सो मतलब बचपन की याद या पुराने दिनों की याद दिला देती है, व्हाट इज दैट सॉन्ग? हंसते हंसते रोना सीखो, रोते रोते हंसना सीखो. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट सॉन्ग दैट आई रिलेट विद. एनी टाइम इट कैन प्ले आई एम ऑल सेट टू लिसन दैट सॉन्ग बिकॉज इट टेल्स मेनी थिंग इफ यू लिसन प्रॉपरली. ओके, हंसते हंसते रोना सीखो, रोते रोते हंसना सीखो. Yeah, I know. That also reminds me of my childhood. Good song. Yeah. Okay. What is the best backhanded compliment? Backhanded मतलब लोगों ने आपको directly compliment नहीं किया, आपके आपके activity या आपके आपने जो gesture दिखाया उसके ऊपर या आपके ऊपर, but आपके parents को या friends को indirectly बताया कि यार कृतिका ने कमाल कर दिया या कृतिका ने जो किया वो अच्छा है. What was that compliment? Someone has given, not to you directly, but किसी और को बताया? मुझे directly कभी नहीं मिलता है, मुझे indirectly ही मिलता है. मैंने कई बार कई लोगों की हेल्प की है जिनको मैं जानती नहीं थी, बट हाँ मैं उनको उस स्टेट पर मैं देख नहीं सकती, तो मैंने कई लोगों को बिना बात के जाके पैसे दे दिए. मैंने सोचा नहीं कि वो क्या है, करेंगे क्यों करेंगे, बट हाँ उनकी तकलीफ देखी नहीं गई तो मैंने दे दिए. या फिर कभी किसी को पढ़ाना हुआ मैंने जाके पढ़ा दिया फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि मैं मोस्ट ऑफ द काम अभी तक फ्री ऑफ कॉस्ट ही की, कोई भी काम अपने बेनिफिट के लिए नहीं किया. और कई ऐसे लोगों की सेवा की है जिनको शायद उनके बच्चों ने नहीं पूछा है, या उनको कहीं लेके मैं जाके छोड़ आई हूँ या फिर वहाँ पर पहुँचा दिया, तो वो कहीं ना कहीं साइड में जाके कभी मम्मी से बोल दिया गया, कभी पापा से बोल दिया गया कि भाई आपकी बच्ची अच्छी है. तो दैट वाज अ कॉम्प्लीमेंट दैट आई गेट. गॉड ब्लेस यू विद दैट. हां, वेरी गुड जेस्चर. गुड गुड, थैंक यू.
बहुत सारे स्ट्रीमिंग चैनल्स हैं आजकल, तो सभी यू नो प्राइम वीडियो नेटफ्लिक्स पे लगे हुए हैं. मोस्ट इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्री दैट यू हैव सीन, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कमर्शियल मूवीज एंड ऑल दैट, बट डॉक्यूमेंट्री जो बहुत पसंद आई आपको, जो रिसेंटली देखी है. दिस इज वन ऑफ द डिफिकल्ट क्वेश्चन, क्योंकि मैं मूवीज डॉक्यूमेंट्री कुछ भी नहीं देखती हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता. बट या वन देयर आई हैव सीन हर्षद मेहता स्टोरी दैट आई हैव सीन रिसेंट लास्ट ईयर आई हैव सीन. मेरा भाई देख रहा था तो मैं भी बैठ गई थी देखने. दैट इज द ओनली वन थिंग, बिकॉज आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ ऑल द चैनल्स एंड ऑल. आई डोंट हैव एनी सब्सक्रिप्शन ऑफ नेटफ्लिक्स एंड अदर चैनल्स, सो आई एम रियली सॉरी फॉर दिस. ओके, नो प्रॉब्लम, वी विल स्किप दैट क्लिप. बैक, सो ऐसी कौन सी चीज है जो मतलब आप यू आर वॉन्डरिंग और यू नो आप कुछ सोच रहे थे बट उस बीच में कुछ हो गया, समथिंग फनी और समथिंग वेरी एम्बैरेसिंग, वेरी यू आर थिंकिंग अबाउट समथिंग एंड यू नो दिस हैपेंड, सम फनी मोमेंट हैपेंड. वो मेरे साथ कई बार होता है. Okay. एक बार नहीं, कई बार होता है. मैं मोस्टली जैसे जब चल रही होती हूँ तो कुछ सोचते हुए चलती हूँ, जैसे कुछ जगह देख रही हूँ तो सोच के यार इस जगह में क्या अच्छा है. अब चलते चलते मैं फिसल के गिर जाती हूँ. तो मुझे आज तक ये कोइंसिडेंस नहीं समझ में आया कि मैं चलते वक्त क्यों गिरती हूँ, और वो मोस्ट ऑफ द टाइम हो जाता है मेरे साथ. और फिर वहां के आस पास के लोग मुझे देख कर सोचते हैं कि इसको उठाने जाए या क्या, मैं हंसने लगती हूँ. मतलब उनको उठाने से पहले वो सोच नहीं आती कि उनको उठाना है, और बेचारा गिर गया है या गिर गई है, उससे पहले ही स्टार्ट लाफिंग. सो आई थिंक आप तो उससे बढ़कर हो, मतलब खुद गिर गए और खुद खुद ही हंस लिया. खुद ही हंस लेती हूँ भाई, अब क्या करूँ, सामने वाला हंसे इससे पहले खुद ही हंस लो. ओके, गुड वन. सो इफ यू आर गिवन यू नो कपल ऑफ क्रोर्स ऑफ रुपीज एंड यू आर सपोज टू ओपन अ यूनिवर्सिटी, विच कैटेगरी ऑफ यूनिवर्सिटी वुड यू लॉन्च? आई विल लॉन्च मिक्स. आई विल लॉन्च फॉर एवरीवन, नॉट फॉर अ सिंगल पर्सन. Where you can play cricket, where children can learn something new. Like if you want to be a hairstylist, you can learn hairstylist also. I will launch for everyone so that no one is behind from behind. No one is that I can say that. ऐसा ना हो कि कोई एक बच्चा भी कुछ सीख ही ना पाए. मैं चाहती हूँ हर बच्चा कुछ सीखे और कुछ बने. कोई भी चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, आई वॉन्ट एवरी वन टू बी ऑन द पेस सक्सेसफुल प्लेस, वट एवर दे वॉन्ट टू अचीव दे कैन अचीव इन देयर लाइफ. सुपर, गुड वन. वी आर डन विद द रैपिड फायर क्वेश्चंस कृतिका. सो नाउ द लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी एंड दिस शो, व्हाट इज दैट मैसेज फॉर यू हैव फॉर स्टूडेंट्स? देयर लॉट ऑफ इश्यूज आजकल, तो यू नो पहले तो मतलब कॉलेज हो जाती थी करियर चूज करने के लिए, जॉब्स वॉज, आजकल यू नो कॉलेज भी बंद, ऑनलाइन लेसन्स एंड यू नो मार्केट भी आई थिंक जॉब्स के आजकल ओपन हो रही है बट फिर से सेकेंड वेव हो गई. तो व्हाट इज दैट मैसेज यू हैव फॉर स्टूडेंट्स आउट देयर हु आर आइदर गोइंग इनटू डिप्रेशन और हु फील दैट यार कपल ऑफ मंथ्स नथिंग विल हैपन? सो एनी स्पेसिफिक मैसेज और इन जनरल एनी मैसेज यू वॉन्ट, एनी सजेशन यू हैव? एक लाइन कहना चाहती हूँ, अपने पर भरोसा रखो, स्टैंड फॉर योर सेल्फ, एवरी वन कैन गेट अ पार्ट. क्योंकि दूसरों से चलाई गई जिंदगी पर सिर्फ जनाजा निकलता है, अपने कंधों से तो सिर्फ जिंदगी बनती है. गुड वन. सो आप शायरी भी करते हैं? हाँ करते हैं कभी कभी. ओके, व्हाट आर द अदर सीक्रेट्स व्हिच वी आर नॉट अवेयर ऑफ अबाउट क्रिकेट? आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ प्लेइंग बास्केटबॉल, क्रिकेट. And
आई एम ऑल्सो वेरी फॉन्ड ऑफ समटाइम्स प्लेइंग पियानो कैशियो और यू कैन से दैट आई एम फॉन्ड ऑफ प्लेइंग गिटार बांसुरी म्यूजिकल चीज़ें हैं और पेंटिंग करना बहुत पसंद है आजकल. अब नहीं नहीं जैसे मैंने कहा ना सीखना हर दिन कुछ सीखो कुछ नया और हर कुछ नया सीखो और जब सीखो तो उसको याद करो कि आज तुमने ये सीखा है तभी तुम जस्टिफाई कर पाओगे कि आज का दिन तुमने जिया है. जीने में बिलीव करो काटने में नहीं क्योंकि जो मजा जीने में है वो मजा काटने में नहीं है. ऐसी कौन सी चीज है जो मतलब आप यू आर वॉन्डरिंग और यू नो आप कुछ सोच रहे थे बट उस बीच में कुछ हो गया something funny or something very embarrassing where you're thinking about something and you know this happened some funny moment happened. हो गया. वो मेरे साथ कई बार होता है एक बार नहीं कई बार होता है. मैं मोस्टली जैसे जब चल रही होती हूँ तो कुछ सोचते हुए चलती हूँ. जैसे कुछ जगह देख रही हूँ तो सोच के यार इस जगह में क्या अच्छा है. अब चलते चलते मैं फिसल के गिर जाती हूँ. मुझे आज तक ये कोइंसिडेंस नहीं समझ में आया कि मैं चलते वक्त क्यों गिरती हूँ और वो मोस्ट ऑफ द टाइम हो जाता है मेरे साथ. और फिर वहाँ के आसपास के लोग मुझे देखकर सोचते हैं कि इसको उठाने जाए या क्या. मैं हंसने लगती हूँ फिर हंसने लगते हैं कि ये हंस क्यों. कुछ और करने हो वो कुछ और जाता है मेरे साथ. True. I have my brother-in-law who's like, you know, somebody falls in front of him, he starts laughing. So he doesn't, मतलब उनको उठाने से पहले वो सोच नहीं आती कि उनको उठाना है और बेचारा गिर गया है या गिर गई है उससे पहले he starts laughing. So I think this, you, आप तो उससे बढ़कर हो मतलब खुद गिर गए और खुद खुद ही हंस लिया. खुद ही हंस लेती हूँ भाई अब क्या करूँ सामने वाला हंसे इससे पहले खुद ही हंस लो. Okay. Good one. So if you're given you know, a couple of crores of rupees and you're supposed to open a university. Which category of university would you launch? I will launch mix. I will launch for everyone, not for a single person, where you can play cricket. Where children can learn something new. Like if you want to be a hairstylist, you can learn hairstylist also. I will launch for everyone so that no one is behind from behind, no one is that I can say that aisa na ho ki koi ek bachcha bhi kuch seekh hi na par. Main chahti hu har bachcha kuch seekhe aur kuch bane. Koi bhi chahe wo ladka ho chahe wo ladki ho. I want everyone to be on their pace, successful place, whatever they want to achieve, they can achieve in their life. Super, good one. We're done with the rapid fire questions, Kritika. So now the last question before we end the show. What is that message for you have for students? There are a lot of issues. Aajkal to, you know, pehle to matlab college ho jati thi, career choose karne ke liye jobs was, but aajkal, you know, college bhi band, online lessons and, you know, market bhi, I think jobs ke aajkal open ho rahi hai, but fir se second wave ho gayi. So what is that message you have for students out there who are either going into depression or who feel that yeah, couple of months nothing will happen? So any specific message or in general any message you want, any suggestion you have? Ek line kehna chahti hu, apne par bharosa rakho, stand for yourself, everyone can get up. क्योंकि दूसरों से चलाई गई जिंदगी पर सिर्फ जनाजा निकलता है अपने कंधों से तो सिर्फ जिंदगी बनती है. गुड वन. सो आप शायरी भी करते हैं? हाँ करते हैं कभी कभी. ओके व्हाट आर द अदर सीक्रेट्स व्हिच वी आर नॉट अवेयर ऑफ अबाउट. आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ प्लेइंग बास्केटबॉल क्रिकेट एंड आई एम ऑल्सो वेरी फॉन्ड ऑफ समटाइम्स प्लेइंग piano, cashew, or you can say that I'm fond of playing guitar, bansuri, musical चीजें हैं और painting करना बहुत पसंद है आजकल. अब नहीं नहीं जैसे मैंने कहा ना सीखना हर दिन कुछ सीखो कुछ नया और हर कुछ नया सीखो और जब सीखो तो उसको याद करो कि आज तुमने ये सीखा है तभी तुम जस्टिफाई कर पाओगे कि आज का दिन तुमने जिया है.
जीने में बिलीव करो, काटने में नहीं, क्योंकि जो मजा जीने में है वो मजा काटने में नहीं है।